हेलो फ्रेंड्स, ज्ञान स्टूडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, यदि अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को बताती हूँ नए घरेलू उपचार के बारे में, जिसमें मैं आपको बताऊंगी खांसी के इलाज के बारे में। दो प्रयोग जो कि आंवले के हैं, आप इन दोनों में से किसी एक को अपनाइए तो ये आपकी खांसी को ठीक करने में मदद करेंगे। दोस्तों, आंवले का जो पहला उपाय है वह है कि आप पिसा हुआ आंवला लें और 1 चम्मच शहद में इसे मिलाकर रोज चाटें। तो इससे जो खांसी होती है उसे ठीक करने में बहुत जल्दी मदद मिलती है। सूखी खांसी में भी यह आप कर सकते हैं। इसके अलावा जो आंवले का प्रयोग है वह है सूखी खांसी में ताजे या फिर सूखे आंवले की चटनी के साथ हरे धनिए की पत्तियां पीसकर खाएं। आप आंवले की चटनी बनाकर खाएं। कुल मिलाकर हम कहें तो इससे खांसी में काफ़ी जल्दी आराम मिलता है। इसके साथ ही यह कफ को निकाल देता है, जिससे कि आपको खांसी नहीं आती है और आपकी खांसी बहुत जल्दी ठीक हो जाती है। तो दोस्तों, ये 2 उपाय हैं, आप इन दोनों में से किसी एक को अपनाइए या आप इन दोनों को भी अपना सकते हैं, तो आपको उतना ही लाभ होगा। उम्मीद करती हूँ कि यह छोटी सी जानकारी आपको पसंद आई होगी। यदि यह जानकारी आपको पसंद आई है तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और बेल आइकन को भी दबाइए, ताकि इसी तरह के वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास तक पहुंच सके।